सर्दी के मौसम की ख़ास मेडिसन है शदीद खुश्क खांसी, जो सर्दी और सर्द हवा में ज़्यादा बढ़े। सर और मुंह को लपेट लेने से खांसी में कुछ कमी रहे। रूमेक्स का मरीज़ सर्दी से बहुत ज़्यादा मुतासर होता है। गले को हल्का सा छूने से भी खांसी ज़्यादा हो जाती है। अमूमन छोटे बच्चों में सुबह के वक्त भूरे रंग के आसार और खांसी पाई जाती है। रात को बिस्तर में लेटते वक्त जब कपड़े उतारे जाएं तो जिस्म पर ख़ारिश शुरू हो जाती है। और कुछ मरीज़ जो गोश्त खाते हैं और गोश्त खाने से उनको ख़ारिश शुरू हो जाती है, तो उसमें भी ये इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई भी मेडिसिन अपने करीबी होम्योपैथ डॉक्टर के मशवरे के बगैर इस्तेमाल ना करें।